अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक ऑनलाइन। अच्छा जी, ये इंस्टेंट गीज़र है मेरे पास और इसके मुतालिक इससे रिलेटेड बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं और ख़ास तौर पे इसके स्टार्टिंग को लेके, इसके ऑन होने को लेके। तो भाई आज मैं आपको एक ऐसा फॉल्ट बताऊंगा जो इन गीज़रों में तकरीबन तकरीबन 70 से 80% वही फॉल्ट होता है। अगर आप वो दूर कर लेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपका गीज़र ऐसे स्टार्ट हो जाएगा। टाइम बड़ा कीमती है, ज़ाया किए बगैर इस वीडियो को शुरू करते हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, वैसे तो इस गीज़र को लेके यानी कि इंस्टेंट गीज़र को लेके मैंने स्टार्ट ना होने से रिलेटेड और भी काफ़ी सारी वीडियो बनाई हुई हैं, लेकिन इसमें एक छोटा सा एक और भी फॉल्ट होता है। मैंने सोचा आप दोस्तों को अलग से वीडियो बना के वो आप दोस्तों के साथ शेयर कर लिया जाए। वो क्या है जी? अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आपका गीज़र ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल रिस्पॉन्ड ही नहीं दे रहा, बिल्कुल आगे कोई डिस्प्ले नहीं है, जिनका डिस्प्ले वाला है उनका डिस्प्ले नहीं आ रहा, या जिनके ये छोटी सी इधर एक लाइट भी लगी होती है नीचे, वो नहीं अगर आ रही, तो भाई आपने सबसे पहले क्या करना है जी, अपने ये सेल चेंज करने हैं। ठीक है, यहाँ पे ये जो सेल लगे होते हैं, ठीक हो गया जी। और एक और भी मैंने तरीका बताया हो, वैसे तो यहाँ पे एक जंग आ जाता है इसको हटाने का। ठीक है, यहाँ आप जंग हटाएंगे और उसके बाद नया सेल डालेंगे तो वो रिस्पॉन्ड करना शुरू कर देगा, स्टार्ट हो जाएगा। और अगर फिर भी ना हो तो भाई इसके अंदर ये इनलेट वाला जो है ना पाइप, जहाँ से हम पानी को इनलेट करते हैं, ठीक है, यहाँ पे कल भी एक मुझसे एक दोस्त पूछ रहे थे, यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे ना तो अंदर से इसके एक गोली होती है, राड होता है, ठीक है, छोटी सी इतनी सी, तो वो निकाल के आप उसको साफ करके दोबारा लगाएंगे, स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन भाई वो तो अलग से बनाई हुई है वीडियो, वो भी आप जाके देख लें। आज की जो वीडियो है ना भाई, वो मैं एक छोटे से फॉल्ट से रिलेटेड बता रहा हूँ आपको। आपने क्या करना है जी, अगर बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, सेल भी नया डालनी है, सब कुछ कर लिया है, आपने इसके ऊपर वाला ये टापा सा खोलना है। ठीक है, ये जो ऊपर इसके बटन लगे हुए हैं, ठीक है, ये देखें जी, इसको हटाना है और यहाँ पे एक दो इसी तरह ऊपर 4 पेज लगे होंगे। इसको मैंने पहले खोला हुआ है आप लोगों को समझाने के लिए। इसको मैं साइड पे कर देता हूँ। तो ये देखें जी, ये इसके अंदर का सिस्टम आ गया है। आपने सारा काम छोड़कर वही काम करना है। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं 70 से 80% वही मसला होता है। वो क्या है जनाब? ये देखें जी, ये आपको एक छोटा सा बटन नजर आ रहा होगा, ठीक है, ये देखें, ये मैं आपको बाहर से दिखा देता हूँ, ये यहाँ लगा हुआ है, ये यहाँ लगा हुआ है। इसका भी, ये जो मैंने गीजर ओपन किया है ना जी, इसका भी बटन ही खराब है। तो ये देखें, ये छोटा सा, अगर आप दोस्तों के यहाँ नहीं लगा हुआ तो ये टापे के ऊपर भी लगा होता है। ये जो मैंने अभी खोला है ना ऊपर का, यहाँ पे भी लगा हो सकता है, ठीक है, और कईयों का यहाँ पे होता है, मतलब कहीं भी आपने देख लेना भाई ये छोटा सा बटन कहाँ पे लगा हुआ है। आपने क्या करना है जी, आपने इसकी ये साइड पे करनी है किट, ये देखें यहाँ पे, और ये देखें जी, इस पे ये 2 तारें आपको लगी हुई नजर आ रही हैं, 2 तारें, ठीक है, इनको ओपन कर लेना है। ये देखें यहाँ से मैंने इसको खोल लिया है, दोनों तारें इस साथ लगी हुई थी ना, वो खोल ली हैं। अब इन दोनों तारों को आपने आपस में ज्वाइंट कर देना है। ठीक हो गया जी। अगर मौके पे बटन है तो न्यू लगा लें, एज ओ विश, नहीं है तो इनको आपस में ज्वाइंट कर दें और उसके बाद अपना गीजर चलाएं। इंशाल्लाह ताला आपका गीजर ऑन हो जाएगा, क्योंकि 70 से 80% यही मसला होता है। हमारे पास इंस्टेंट गीजर आते हैं तो ज्यादा कर सबसे पहले इसका मैं बटन ही चेक करता हूं, क्योंकि मुझे पता होता है भाई ये बटन ही खराब होना है। तो भाई ये छोटी सी जो है ट्रिक थी, छोटा सा मसला था, मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ ये शेयर कर लूँ। तो आप जैसे इसको साथ ज्वाइन कर देंगे तो गीज़र आपका ऑन हो जाएगा। बाकी अगर फिर भी नहीं होता तो मैंने और भी काफ़ी सारी वीडियो बनाई हुई है, सबके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, बारी बारी करके वो भी आप देख लें और एक चीज़ ट्राई करें, दूसरी करें, इंशाल्लाह ताला घर बैठे ही आपका गीज़र बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो भाई ये थी आज की छोटी सी वीडियो, छोटा सा टॉपिक। वीडियो अगर अच्छी लगी, समझ में आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए तो भाई सब्सक्राइब लाजमी से बनता है। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला इसी तरह किसी नई वीडियो नए टॉपिक में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।